दोस्तों, तो आप देख रहे हैं मलिक दानिश व्लॉग। तो ये स्ट्रॉबेरी है, स्ट्रॉबेरी जो भी है ये भी, और ये भी दाने स्ट्रॉबेरी के हैं। तो ये बर्ड्स को डाले हुए हैं, ऑस्ट्रेलियन पैरेट खा रहे हैं, ये बहुत शौक से खा रहे हैं मेरे पैरेट को। एक दाना रखा है तो वो खा चुके हैं पहले। तो ये भी एक और खाने आ गए हैं, सामने नज़र आ रहा है आपको, पड़ा हुआ है दाना। जो जा रहे हैं अभी, बना रहे हैं अपना वोट भी खाने के लिए, तो खा रहे हैं वो। वो बर्जी है बैठे नर, खा रहे हैं स्ट्रॉबेरी। तो ये खट्टी मीठी होती है, ये अच्छी लगती है इनको, बहुत ही लजीज लगती है इनको, ये शौक से खाते हैं बर्ड्स। आप भी डाला करें। ये देखें आप, नीचे आ रहा है ये खाने के लिए, देख के गया है ना, तो इसको खाना है। ये खाने आ गया, ये खाने आ गया और भी। ऐसे टेस्ट कर रहा है और गया। ये भी कन्फर्म ब्रीडर है, वो अंदर चली गई है। मादा जब भी बाहर निकलता है तो नर उसके साथ ऐसे मस्त होता है कि क्या पूछते हैं। वो लगा देता है, शोर लगा देता है वो चिल्लाने वाले। तो उसको पता नहीं क्या बांधा हुआ है, क्या हुआ है उसको पता नहीं। उड़े गए पागल, क्या हुआ तुझे? बांधा हुआ है।